दोस्तों आपने सुना एक छोटा सा आवाज़ आया है गं करके। अब ये साउंड बहुत सारे लोगों को पता नहीं है क्या। आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये साउंड कितना इंपॉर्टेंट है आपके बाइक के लिए। सबसे पहली बात तो ये जो साउंड है ये बेसिकली ये है फ्यूल इंजेक्शन साउंड। आपके जो इंजन के अंदर जो फ्यूल पंप होगा वो उसका साउंड है। इससे होगा क्या, जब भी आप अपने बाइक को ऑन करते हो अगर ये साउंड आता है मतलब आपका बाइक स्मूथ रन कर रहा है और अब ये फ्यूल इंजेक्शन के लिए रेडी है। और इस साउंड के बाद ही जाके आपको अपने बाइक को स्टार्ट करना चाहिए।